हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गैस आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देखिए समझाऊँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास भी रियलमी का नार्जो N65 डिवाइस है जी। कैसे अगर आपके पास भी रियलमी का नार्जो N65 5G, तो लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे पास में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आने रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं लोगों को 100% फिक्स कहूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करना चाहिए। पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो आपकी लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम हो चुका है या आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल है हमारा मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। आपका सवाल कोई भी हो, किसी भाई का सवाल है हमसे कोई छेड़खानी होगी जिसकी वजह से स्पीकर में आवाज़ आना बंद हो गई है या कम हो गई है। कोई भी सवाल, कोई भी रीजन हो सकता है जिससे आपको लगता है स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है। आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं इस को 100% फिक्स कहूँ। तो उससे पहले आपको क्या करना है, आपको जाना सिंपली सेटिंग के अंदर। जैसे कि यहाँ पर सेटिंग में आओगे, सबसे नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अबाउट फोन का, वहाँ पर जाना है। आपको चेक करना है कि आपके डिवाइस, जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई अपने मोबाइल को जब से अपडेट किया है हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है। तो वैसे यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, रियलमी के डिवाइस में जनरली होता क्या है, अपडेट के साथ में बग आए थे कभी कभी, जिस समय काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आप लोग अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में प्रॉब्लम आ रहा है, साउंड कम आ रहा है, आ नहीं रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रील करेंगे। उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। देन आपको आना है ऊपर की साइड, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे, नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो एडजस्टमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सबसे नीचे ऑडियो बैलेंस का, आपको चेक करना लेफ्ट है कि राइट है। अगर ये लेफ्ट या राइट दिखा रहा है तो आपको सिंपली बीचों बीच में कर देना डिफॉल्ट पे। प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में साउंड आने लगेगा। किसी भाई का सवाल होगा कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है, फिर भी स्पीकर में आवाज़ कम आ रही है, आ नहीं रही है। तो आपको करना क्या है, अगर आपके में डिफॉल्ट लगा हुआ बीचों बीच में, तो आपको एक बार कम या ज़्यादा करने के बाद, मतलब लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से इसे बीचों बीच में लगा देना है। मतलब एक बार इसे आके हिला देना और दोबारा से बीचों बीच में लगा देना। वो कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो आने लगेगा। देन आपको आना है बैक। जैसे ही बैक आओगे, अब आपको करना क्या है, जैसे किसी भाई का सवाल था स्पीकर में धूल मिट्टी भर के जिसकी साउंड कम आ रहा है, या हमारा मोबाइल पानी में गिर चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। उसके लिए आप किसी एक ब्राउजर पे जाना है, कोई भी ब्राउजर जाना है, ठीक है। उस पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही। इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। बिल्कुल सादा सा इंटरफेस है। आपको ऊपर करना है स्क्रीन को, और ये आपको ये बॉक्स दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम क्लिक करते हैं एक बार। तो जैसे आप क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ बाहर निकाल कर फेंक देगा। पता नहीं मुझे आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा। इसे आप लगातार इस पर क्लिक करके 2-3 बार टैप करके 20-20 सेकंड तक चलने देना है। आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएगा। एंड मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा, क्योंकि आप ऊपर की साइड देख सकते हो मेरी स्क्रीन पर माइक लगा हुआ है, इसकी वजह से मुझे साउंड सुनाई नहीं दे रहा है। अब मैं एडिटिंग बाई चांस आकर आपको नहीं आया है तो इस पर आप क्लिक करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। देन आपको आना है सिंपली बैक। तो गाइस यहाँ पर ये कुछ सेटिंग, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच के वीडियो में बस इतना ही।